السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. وقال تعالى أرنا مناسكنا. وقال الله تعالى أتم الحج والعمرة لله. وقال الله تعالى الحج أشهر معلومات. وقال الله تعالى وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. رواه البخاري ومسلم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. لوگ جاتے ہیں کہ اللہ کا گھر دیکھیں گے، لوگ جاتے ہیں کہ اللہ کا گھر دیکھیں گے، اور ہم دیکھنے والوں کی نظر دیکھیں گے. اجازت ہو تو آ کر شامل میں بھی ان میں ہو جاؤں، اجازت ہو تو آ کر شامل میں بھی ان میں ہو جاؤں. سنا ہے کل تیرے در پر ہجوم عاشقہ ہوگا. اجازت ہو تو آ کر شامل ان میں میں بھی ہو جاؤں. سنا ہے کل تیرے در پر ہجوم عاشقہ ہوگا. دل میں یہ حسرت رہ گئی، دل میں یہ حسرت رہ گئی کہ پہلے سے حج کرنا نہ سیکھا تھا. دل میں یہ حسرت رہ گئی کہ پہلے سے حج کرنا نہ سیکھا تھا. کفن بردوش جا پہنچا مگر مرنا نہ سیکھا تھا. مزے لوٹو کلیم اب تو بن پڑی ہے، مزے لوٹو کلیم اب تو بن پڑی ہے، بڑی اونچی جگہ قسمت لڑی ہے. میری طلب بھی کسی کے کرم کا صدقہ ہے، میری طلب بھی کسی کے کرم کا صدقہ ہے. یہ قدم اٹھتے نہیں اٹھائے جاتے ہیں. حجاج بیت اللہ الحرام، ضیوف الرحمن اور معززات، ہماری پردہ نشین مائیں اور بہنیں، اس وقت ہم بہت اہم مقصد کے لیے، بہت اہم عنوان کے تحت اللہ کے اس گھر میں حج بیت اللہ کو سیکھنے اور سکھانے کی نیت سے جمع ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کی اس قربانی کو اور آپ کے اس آنے کو قبول فرمائیں، اور اللہ تعالیٰ اس کے خاطر خواہ نتائج سامنے آئیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ذوق اور شوق کے ساتھ اس مجلس سے کچھ لے جانے کی، سیکھنے سکھانے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق سعید نصیب فرمائیں. سب سے پہلی بات یہ عرض کرنی ہے کہ ہم اپنے مقام اور مرتبے کو جانیں کہ اگر ہمارا نام حج بیت اللہ کے لیے اس سال آ چکا ہے تو ہم بڑے خوش نصیب ہیں، بڑے سعادت مند ہیں. اس لیے کہ حدیث شریف میں یہ بات آتی ہے کہ حاجی اللہ کا مہمان ہے. میزبان جتنا اونچا ہوتا ہے اس کے مہمان کا مقام بھی اتنا ہی اونچا اور بڑا ہوتا ہے. تو سب سے پہلی بات ہمارے لیے یہی ہے کہ ہم اپنے مقام اور مرتبے کو سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ضیوف الرحمن، اپنی ذات عالی کا مہمان بنایا. اس نسبت کی ہم قدردانی کریں کہ ہم اس سفر میں کسی اور کے مہمان نہیں ہیں، اللہ کے مہمان ہیں. اور اس بات کا بھی خیال رکھے کہ یہ سفر نہ پیسوں سے ہوتا ہے، نہ ڈگریوں سے ہوتا ہے، نہ عہدوں سے ہوتا ہے. غریب سے غریب بھی چلا جاتا ہے اور امیر سے امیر بھی سالوں سال
آج کل، اس سال، اس سال، اس سال، اور پھر قبر میں پہنچ جاتا ہے۔ یہ سفر صرف اللہ کے انتخاب پر ہوتا ہے۔ اسی سال کے شروع میں دو ڈیفرنٹ واقعات ہمارے سامنے آئے۔ ایک تو یہ کہ افغانستان سے ایک حاجی صاحب سائیکل پر حج کے لیے اسی سال نکل پڑے۔ بہت سارے لوگوں نے سوشل میڈیا پر یہ واقعہ سنا ہوگا۔ تو دیکھو کیسی کیسی تڑپ اور طلب والے لوگ رہتے ہیں، الگ الگ انداز میں اپنے رب کے سامنے اپنا عشق پیش کرتے ہیں۔ اور اس کے اپوزٹ ایک واقعہ ہم نے تھوڑے دن پہلے سنا کہ بیت اللہ شریف میں ابھی نماز کا وقت باقی تھا تو ایک جنازہ لایا گیا۔ جنازے کو مسجد کے باہر گاڑی پر رکھا گیا کہ جب وقت ہوگا اور پرمیشن ملے گی تو اندر لے کر جائیں گے۔ جب وقت آیا اور اس جنازے کو اٹھانے لگے تو وہ جنازہ اٹھنے کو تیار نہیں، اور ادھر جو ہے جنازہ چلنے کو تیار نہیں۔ بہت محنت کی، بڑی دقت کے بعد، بہت وقت کے بعد ایک امام صاحب کو اور عالم صاحب کو وہاں بلایا گیا کہ دیکھیں کیا مسئلہ ہے، جنازہ مسجد میں لے جا رہے ہیں اور جنازہ چل نہیں پا رہا ہے، اٹھ نہیں پا رہا ہے۔ اچھا، بڑی عجیب بات یہ کہ اسی جنازے کو مسجد سے باہر لے جانے کی نیت سے جب اٹھاتے تھے تو وہ جنازہ اٹھ ہی جاتا تھا، لیکن مسجد میں آنے کے لیے وہ جنازہ نہیں اٹھ پا رہا تھا۔ امام صاحب نے، عالم صاحب نے تحقیق کی کہ بھئی یہ جنازہ کس کا ہے، اس کی ہسٹری کیا ہے، کون صاحب ہے یہ؟ تو تحقیق کرنے کے بعد جو جنازے سے ٹچ والے لوگ تھے انہوں نے یہ بات سنائی کہ یہ کوئی دیش سے اور کوئی ملک سے آئے ہوئے ہیں، یہاں کے مقامی نہیں ہیں، اور 40 سال سے مکہ مکرمہ میں جاب کرتے ہیں، اور عجیب بات یہ کہ اس 40 سال میں ایک مرتبہ بھی یہ مسجد حرام میں نہیں آئے۔ 40 سال جاب کی ہے، ایک مرتبہ بھی مسجد حرام میں نہیں آئے۔ امام صاحب فرمانے لگے، راز سمجھ میں آ گیا، زندگی میں اللہ نے یہاں رہتے ہوئے بھی دیکھو آنے کی توفیق نہیں دی، تو ان کا جنازہ بھی وہاں نہیں جا سکا، اللہ نے محروم فرما دیا۔ ایسی محروم القسمت ہونے سے اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اور ہم سب یہ بات بھی جانتے ہیں کہ اس سال ہر سال کے مقابلے میں حاجی آدھے ہیں، اور کورونا کے 2 سال کے طویل انتظار کے بعد اور یہ پینڈیمک کے بعد اب اللہ نے راستے کھولے ہیں، تو اس سفر میں ہمیں بہت زیادہ ڈرنے کی بھی ضرورت ہے اور اپنی قسمت پر ناز کرنے کی بھی ضرورت ہے کہ یا اللہ، 2 سال سے ہمارے ملک کے مسلمانوں پر آپ کا در اور آپ کا گھر بند تھا، یہ ہماری کسی ناقدری کا نتیجہ ہے، ہماری کسی نافرمانی کا نتیجہ ہے، ہم نے حرمین شریفین کے تقدس کو پامال کیا ہے، وہاں کی عزت کا خیال نہیں رکھا ہے، اس کی وجہ سے ہمارے اوپر حالات آئے۔ اللہ کے در کا، گھر کا دروازہ بند ہو جائے، یہ بہت بڑی محرومی ہے، اور اس رب کا شکر ہے کہ اللہ نے ہمارے لیے اس سال یہ در کھولا ہے۔ ہمیں بڑی عظمت کے ساتھ جانا ہے، دل میں بڑے جذبات لے کر جانا ہے، بڑے حوصلوں کے ساتھ جانا ہے۔ اور یہ ہمیں بتایا گیا نا کہ اس سال ہمارے ملک سے صرف تقریباً 80,000 حاجی جا رہے ہیں، اور ساری دنیا سے ہر سال 20-25 لاکھ ہوتے تھے، اس سال صرف 10 لاکھ ہیں۔ ایک مثال سے آگے کی بات سمجھاؤں، ابھی کووڈ کا دور تھا تو بہت ساری پابندیاں جب چل رہی تھی تو ان پابندیوں میں ایک بات گورنمنٹ کی طرف سے بہت ساری جگہوں پر یہ کہا جاتا تھا کہ بھائی دیکھو، شادی میں زیادہ مجمع نہیں آنا چاہیے، 50 کا مجمع ہونا چاہیے، ہے نا، ایسا تھا، 50 کا مجمع ہونا چاہیے۔ تو اب شادی کے گھر والے جن 50 لوگوں کو بلاتے تھے نا، وہ اپنی عزت بہت زیادہ سمجھتے تھے کہ ان کے تو ہزاروں رشتے دار ہیں، ہزاروں رشتے داروں میں سے ہم 50 کو بلایا تو ہمارا کتنا اونچا مقام ہے۔
इनका हमसे कितना अटैचमेंट है कि हजारों रिश्तेदारों में हम 50 को बुलाया तो उस 50 की अजमत कितनी ज्यादा होगी। तो ऐ इस साल पर हज पर जाने वालों, हमारी मिसाल भी वही 50 लोगों की कि अल्लाह ने इतने सारे लोग, कितने सारे लोग तो वो हैं जो कोरोना के हालात में अपने बैतुल्लाह जाने की तमन्ना के साथ इस दुनिया से चले गए, वो जा नहीं पाए, अपनी कब्रों में पहुंच गए और अल्लाह ताला ने ऐसे मुकद्दस मौके पर, ऐसे अजीम मौके पर हमारा इंतखाब किया है। आप लोग बड़े सआदतमंद लोग हैं, ये मजमा बड़ा करीम मजमा है, ये मजमा अल्लाह का मेहमान मजमा है। बस ज़रूरत इस बात की है कि हम अपने मकाम और मर्तबे को समझ जाएं और ज़रा ये तसव्वुर करें कि क्या मेरे नापाक कदम इस काबिल है, मेरे जिस्म का रुआं रुआं एक एक बाल गुनहगार है, क्या ये गुनहगार वजूद इस काबिल है के बैतुल्लाह की सरजमीन पर, मक्का मुकर्रमा की सरजमीन पर, जिस सरजमीन पर मेरे आका के कदम पड़े हो, जिस सरजमीन पर सहाबा के कदम पड़े हो, क्या मेरा नापाक वजूद इस काबिल है कि उस सरजमीन पर कदम रख सके? क्या ये गुनहगार आंखें जो हर वक्त गुनाह देखने की आदी हो चुकी है, क्या ये आंखें इस काबिल है कि वो बैतुल्लाह का दीदार कर सके? क्या ये आंखें इस काबिल है कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरे दौलत की हाजिरी कर सके, रोजे की जियारत कर सके? हम इस काबिल नहीं हैं, ये सिर्फ और सिर्फ हमारे रब की अता है, उसकी मेहरबानी है। और डरते रहें, ये नहीं कि अब तय हो गया तो तय हो गया। ऐसे लोगों के वाकयात भी सुनने में आए हैं, अल्लाह ने मुकद्दर में नहीं लिखा था तो जद्दा एयरपोर्ट से भी एक बड़ी तादाद वापस आने वालों की दुनिया में मौजूद है। दुआ भी मांगते रहें, खुश भी हो कि हमारा नाम आ गया, लेकिन डरते रहें, डरते रहें। या अल्लाह बुला लीजिए, या अल्लाह बुला लीजिए, लब्बे खूब कसरत के साथ पढ़िए और खूब दुआओं का एहतमाम कीजिए। उसके साथ साथ अगली बात यह अर्ज करनी है कि हम सफर हज पर सिर्फ अपना प्रॉब्लम लेकर नहीं जा रहे हैं, अल्लाह से सिर्फ अपने मसाइल के लिए नहीं जा रहे हैं। इस वक्त हमारे मुल्क के जो हालात हैं, सारी दुनिया के जो हालात हैं, इन हालात को अल्लाह की जनाब में लेकर जाएंगे। अल्लाह को जाकर ये बोलेंगे कि या अल्लाह, इस वक्त हमारी जान और हमारा माल निशाने पर नहीं है, इस वक्त हमारा ईमान निशाने पर है। कितना कीमती सरमाया है, हमारे पास कोई अमल नहीं है, हमारी नमाज हमारी इबादतें टूटी फूटी हैं। या अल्लाह, अगर हमारा ईमान भी चला गया तो फिर क्या बचेगा? वहाँ जाकर हम अपने ईमान की हिफाजत अल्लाह से मांगें, अपने नस्लों के ईमान की हिफाजत मांगें कि या अल्लाह, हमारे मुल्क के हालात को दुरुस्त फरमा दीजिए। हम आलम इस्लाम और अपने मुल्क के मुसलमानों के एम्बेसडर बनकर अल्लाह की जनाब में जा रहे हैं। देखो, कोई प्रॉब्लम होता है ना तो इंस्पेक्टर को और फलां फलां को आवेदन पत्र देने जाते हैं कि भाई हमारे मोहल्ले में, हमारी बस्ती में, हमारी सिटी में ये प्रॉब्लम हो गया है, कुर्बानी का मसला है, फलां मसला है, तो आवेदन पत्र देने जाते हैं। वो आवेदन पत्र देने पूरा शहर, पूरा महल्ला नहीं जाता है, चंद सिलेक्टेड लोग जाते हैं, चंद खास लोग जाते हैं। तो अल्लाह ने जिनको हज पर बुलाया है वो सिलेक्टेड लोग हैं, वो सारी दुनिया के मुसलमान और खुसूसन हमारे मुल्क के मुसलमानों की तरफ से अल्लाह की जनाब में जा रहे हैं हालात को दुरुस्त करवाने के लिए, हालात की दुरुस्तगी अल्लाह से मांगने के लिए, इस मकसद के लिए जा रहे हैं। अगली बात हमें यह याद रखनी है कि कुरान मजीद की जो आयत आपके सामने तिलावत की गई, उसमें इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला से एक दुआ मांगी कि अरीना मना सिकाना, या अल्लाह हमें हज का तरीक़ा सिखा दीजिए। कौन दुआ मांग रहे हैं? इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ मांग रहे हैं। जिस नबी को खलीलुल्लाह कहा गया, अल्लाह के दोस्त कहा गया, जो नबी और उनके बेटे हजरत इस्माईल, जिन दोनों ने मिलकर बैतुल्लाह बनाया, वो हज का तरीक़ा सीखना चाह रहे हैं,
तो 15वीं सदी के हम गुनहगार मुसलमानों को जिनकी नमाज तक दुरुस्त न हो उनको हज का तरीका सीखना कितना ज़रूरी है। इसलिए आज की इस मजलिस में सबसे अहम चीज़ जो हमें आपकी खिदमत में देनी है उसका नाम है सीखने की तड़प, सीखने की तलब। इन बातों से हमें अंदाज़ा होगा कि हम कितने पानी में हैं और हमें अभी कितना ज़्यादा सीखने की ज़रूरत है। इन बातों का सबसे ज़्यादा अहम जो फ़ायदा हमने अपनी पिछले सालों की मजलिस में महसूस किया है ना, वो यही कि साथियों में तड़प पैदा हो जाती है, तलब आ जाती है कि हाँ हमको सीखना है। और बहुत सारे लोग तो बाद में पूछते हैं कि क्या और एक मजलिस होगी, हमें दूसरी मजलिस भी अटेंड करनी है। तो बहरहाल अल्लाह ताला हमें सही जज्बे के साथ आज की मजलिस को वसूल करने की तौफीक नसीब फरमाएं। तो बात यह अर्ज़ की जा रही थी, जैसा कि शुरू में भी अर्ज़ किया, कि हज की इबादत जान और माल दोनों चाहती है। दुनिया में भी हम देखते हैं जहां हमारा माल ज़्यादा लगता है ना, इन्वेस्ट ज़्यादा होता है ना, वहाँ हमारी निगाह तेज़ होती है कि मेरे माल का नुकसान ना हो जाए। अब हम सब जानते हैं 5 लाख, 6 लाख, 7 लाख, 8 लाख, 12-12 लाख तक टूर वाले ले रहे हैं। एक एक हाजी का जब इतना लंबा खर्चा हो रहा है, इतना बड़ा खर्चा हो रहा है, तो क्या हमारी जिम्मेदारी नहीं है कि हम हज को अच्छे से सीख कर जाएं? इसलिए इसकी अहमियत को हम समझें। और आदम अलैहिस्सलाम ने हिंदुस्तान से तारीखी रिवायात के मुताबिक 40 हज पैदल किए। ये हज आदम अलैहिस्सलाम से चला आ रहा है, ये कोई नई इबादत नहीं है। इस पॉइंट को भी हमें जहन में रखने की ज़रूरत है। और हाजी के लिए बुनियादी बात कुरान मजीद की आयत अतिमुल हज वल उमरत लिल्लाह, हज और उमरा सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए करना है। सबसे पहला काम इखलास नीयत, अपनी नीयतों को खालिस करना कि यह हज मैं सिर्फ अल्लाह के लिए कर रहा हूँ। देखो इखलास हर इबादत में ज़रूरी है, लेकिन अल्लाह को मालूम था कि मेरा बंदा हज और उमरा में रियाकारी ज़्यादा करेगा, पब्लिसिटी ज़्यादा करेगा, इसलिए स्पेशली अतिमुल हज वल उमरत लिल्लाह दोनों का नाम लेकर फरमाया कि हज और उमरा सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए करो। चौथे पारे की पहले सफ़े की आयत, जिस आयत से अल्लाह ने मुसलमानों पर हज को फ़र्ज किया है उसकी शुरुआत कहाँ से अल्लाह कर रहे हैं? वलिल्लाही, वलिल्लाही अलन नास हिज्जुल बैत। शुरू लफ्ज़ क्या है? वलिल्लाह। इस लफ्ज़ की शुरुआत से अल्लाह बताना चाह रहे हैं कि हज पे जाओ तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए जाओ। अगली बात यह अर्ज करनी है कि हज की इबादत की रियाकारी से हमें अपने आप को बहुत बचाना है। एक मरतबा एक हाजी साहब ने ये कहा, घर पर मेहमान आए तो अपने बच्चे को कहा कि मेरा जो 5वें हज का जमजम का केन है ना, उसमें से मेहमान को जमजम पिलाओ। क्या ज़रूरत है 5वां हज बोलने की? एक जुमला बोलकर 5 हज की मेहनत बर्बाद हो गई, सब ज़ाय हो गए। क़यामत में फ़ज़ाइल आमाल में हमने हदीस पाक पढ़ी ना कि क़यामत के करीब मालदार लोग अपने माल की नुमाइश और पिकनिक के लिए हज पर जाएंगे। मुतवस्सित तबका, मिडिल क्लास तबका बिजनेस की नीयत से जाएगा, चलो वहाँ से सैमसंग फ़ोन और आईफोन लाके यहाँ बेचेंगे। गरीब तबका भीख मांगने की नीयत से जाएगा, उलमा शोहरत और नमूद की नीयत से जाएंगे। इसलिए हमें अपनी नीयत को टटोलना है, अपनी नीयत को खालिस करना है कि हम सिर्फ अल्लाह के लिए जा रहे हैं, अल्लाह को राज़ी करने के लिए जा रहे हैं। अच्छा, एक और बात यह अर्ज़ करनी है, पहले एक मिसाल समझा दें कि एक बच्चे को एक माँ ने एक लिस्ट दी कि बेटा इसमें 10 चीज़ें लिखी हुई हैं, तुम जाओ और बाज़ार से ये 10 चीज़ें लेकर आओ। बच्चा वो लिस्ट लेके नीचे उतरता है, नीचे उसको उसका एक दोस्त मिलता है, वो उसको बोलता है मेरे साथ चलता तू?
कंपनी हो जाएगी। बोले चलो ठीक है। अब दो लोग बाजार जा रहे हैं ना, एक के हाथ में पूरी लिस्ट है कि ये 10 चीजें मम्मी ने मंगाई है, उसके हाथ में झोला है, थैला है। जब रिटर्न आएंगे तो एक झोला भर के आएगा, इसलिए कि वो मकसद लेकर गया है, लिस्ट लेकर गया है, और एक सिर्फ कंपनी देने गया है। हाजी भी दो किस्म के हैं, एक लिस्ट लेकर जाते हैं कि मैं क्या लेने जा रहा हूं, क्यों जा रहा हूं, वहां से मुझे क्या लेकर आना है, और कुछ सिर्फ कंपनी देने जाते हैं कि वो जा रहा है तो मैं भी जा रहा हूं। वो खाली हाथ जाता है, खाली हाथ वापस आता है, एक झोला, दिल का झोला लेकर जाता है, उस दिल में अल्लाह की महब्बत और उसकी मारिफत लेकर आता है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इश्क लेकर आता है। तो अगर हम में से कोई हाजी को खड़ा कर दिया जाए और ये पूछा जाए कि भाई आप खड़े होकर ये बताओ कि आप हज पर क्यों जा रहे हैं, एक तो ये है कि अल्लाह के लिए जा रहे हैं, ये बात क्लियर हो गई, और एक ये कि आप क्यों जा रहे हैं। जैसे वो बच्चे को अगर पूछे कि बेटा तू मार्केट क्यों जा रहा है, तो वो क्या बोलेगा, ये लिस्ट है, ये सामान लेने जा रहा हूँ। अगर हम हुज्जाज से कोई पूछे कि आप हज पर क्या लेने जा रहे हो, तो हमारा क्या जवाब होगा, वो जवाब हमें सुनना है। एक सूरत जो हमें तकरीबन सबको याद है, लीला फी कुरैश, उस सूरत में अल्लाह ताला ने फरमाया फल याबुदू रब हादल बैत, इस घर के रब की इबादत करो। तो पहली नियत ये करो कि हम अल्लाह की मुलाकात के लिए जा रहे हैं, जिस घर पर अल्लाह के नूर और अनवारात की तजल्ली उतरती है, उस घर का दीदार करने के लिए जा रहे हैं। हर बंदे मोमिन के जी में होता है कि दुनिया में तो ये आंखें अल्लाह को नहीं देख सकती हैं, लेकिन अल्लाह के अनवारात और तजल्लियात जिस बैतुल्ला पर उतरते हैं, वो घर को हम देख सकते हैं। तो पहली नियत ये करो, क्या नियत करोगे, कि हम अल्लाह की मुलाकात के लिए जा रहे हैं, ठीक है। दूसरी नियत ये करनी है, एक बुजुर्ग गुजरे हैं अल्लामा इब्नुल कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह, बच्चा बैठ जाओ। दूसरी नियत ये करनी है, अल्लामा इब्नुल कय्यिम ने यह फरमाया कि जिसका जुमा का दिन अच्छा गुजरता है, उसका पूरा हफ्ता अच्छा गुजरता है, और जिसका साल का रमज़ान अच्छा गुजरता है, उसका पूरा साल अच्छा गुजरता है, और जिसकी ज़िंदगी का हज अच्छा गुजरता है, उसकी पूरी ज़िंदगी अच्छी हो जाती है। इस फरमान की रोशनी में मेरे बुजुर्गों, मेरे अजीज़ों, माएँ बहनें, दूसरी नियत हम सब ये करें, हम हज पर अपनी ज़िंदगी को बदलने जा रहे हैं, अल्लाह वाला बनने जा रहे हैं, हम अपनी ज़िंदगी को बदलने जा रहे हैं, ये दूसरी नियत करो। और तीसरी नियत क्या करना है, ये तीन नियतें आपको बतानी हैं, आपको तीनों नियतें याद रखनी है, ये बयान नहीं हो रहा है, ये मुज़ाकरा है, इसलिए आपको उसको लिखना भी है और याद भी रखना है। तो भाइयों, पहली नियत क्या बताई, कि हम अल्लाह की मुलाकात के लिए जा रहे हैं, अल्लाह के घर की रोशनी और अनवारात को लेने के लिए जा रहे हैं। दूसरी नियत भाइयों क्या बताई, कि हम अपनी ज़िंदगी को बदलवाने जा रहे हैं। एक अल्लाह वाले बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि इस सफ़र में वहाँ से चार चीज़ें लेकर आओ। कितनी चीज़ें, चार चीज़ें लेकर आओ। बाकी आजकल इस दौर में सब चीज़ें सब कंट्रीज़ में तकरीबन मिल जाती हैं, लेकिन चार चीज़ें वहाँ की स्पेशल हैं, वो चार चीज़ें वहाँ से लेकर आनी हैं। अल्लाह के घर से, मस्जिद हराम से, बैतुल्ला से, अल्लाह के घर से अल्लाह वाला बनकर आना है, और मदीना मुनव्वरा की हाज़िरी पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दियार मुक़द्दस से सुन्नत वाला बनकर आना है, सरकार का इश्क लेकर आना है। अल्लाह के घर से अल्लाह वाला बनकर आना है, मदीना मुनव्वरा से सुन्नत और इश्क नबवी लेकर आना है। दो चीज़ें हो गई, मक्का से जमजम लाना है, मदीना से खजूरें लानी है, ये चार चीज़ें
इस सफर की सौगात है। अगर कोई ये चार चीजें लेकर आ गया उसका सफर कामयाब है, चाहे उसने 23-23 किलो के दो झोले नहीं भरे, ये चार चीजें अगर वो लेकर आता है उसका सफर कामयाब है। जी मां जी, अल्लाह के घर से अल्लाह वाला बनकर आना है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरे दौलत से इश्क़े नबवी महब्बत, और दूसरा सुन्नत, सरकार की ये सुन्नतें लेकर आना है। मक्का से जमजम, मदीना मुनव्वरा से खजूरें, ये चार चीज़ें लेकर आनी हैं। ये बात तो बीच में आ गई, हम वहाँ क्यों जा रहे हैं, तीन नीयतें आपको बतानी हैं। पहले नंबर पर क्या बताया कि अल्लाह की मुलाकात के लिए जा रहे हैं। दूसरे नंबर पर आपको ये बताया हम अपनी ज़िंदगी को बदलवाने और चेंज करवाने जा रहे हैं। और तीसरी बात, इस वक्त के हालात ये बता रहे हैं, इन हालात से समझ में ही आ रहा है हमारे गुनाहों की वजह से मुसलमानों की शामत आमाल इस कदर बढ़ गई कि सारी दुनिया में मुसलमान इस वक्त हालात का शिकार है, हम अपने मुल्क में हालात का शिकार हैं। ये आसमान और ज़मीन के बदले हुए तेवर, ये मौसम की सख्तियाँ और बेअतदालियाँ, ये जालिम हुक्मरानों का जुल्म, ये महंगाई का अजाब, ये सब चीज़ें हमें पता दे रही हैं अल्लाह हमसे नाराज़ है। तो तीसरी नियत मेरे भाइयों ये करो, मैं अल्लाह के घर पर अपने रूखे हुए रब को मनाने जा रहा हूँ, मैं अल्लाह के घर पे अपने रूठे हुए रब को मनाने जा रहा हूँ। ये तीन नीयतें आप सब कर लें। और इखलास की बात बताई तो हाजी का लेबल लगाने हम नहीं जा रहे हैं। बहुत सारे लोग ये तो कह दिया जाता है कि हाजी साहब हाजी साहब, लेकिन ये लेबल लगाना बड़ों के नज़दीक पसंदीदा नहीं है। क्या सहाबा ने हज नहीं किया था? किसी ने सुना कि हाजी अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु अन्हु कभी किताब में आया हो? कितने सारे हज किए होंगे सहाबा ने। तो ये हाजी लगाने का लेबल का जो एक लेटेस्ट स्टाइल चल पड़ा है इसको हम ख़त्म करें। कोई अलहाज लगा रहा है, कोई हाजी लगा रहा है, भाई हज तो ज़िंदगी का फ़र्ज है, हमने कौन सा तीर मारा? हाजी साहब नमाज भी पढ़ते हैं, ज़कात भी देते हैं, रोज़ा भी रखते हैं, तो फिर लिस्ट लंबी हो जाएगी, हाजी ज़कती रमज़ानी रोज़ाती अब्दुलरज़्ज़ाक भाई, कितना लंबा नाम हो जाएगा। तो यह हाजी लगाने का रिवाज ख़त्म करो, हम हज सिर्फ अल्लाह के लिए करेंगे। और तीन नीयतें आपको बताई, वो तीनों नीयतें हमें याद रखनी है। उसके साथ साथ कुछ अहलुल्लाह की हमने अल्लाह वालों की कुछ नसीहतें जमा की हैं, वो नसीहतें आपको सुनानी है। एक बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि इस सफ़र में जाते वक्त लरसते लरसते जाओ और तरसते तरसते आओ। जुमला बहुत कीमती है, लरसना यानी धूझना और कांपना कि मैं उस घर के काबिल नहीं हूँ, अल्लाह ने मुझे बुला लिया है, ये उसका करम है। और तरसते तरसते आओ यानी आते वक्त हसरत और अफसोस कि उस मकाम का जो हक था वो मैं अदा नहीं कर पाया और वक्त को बर्बाद करके आया। तरसते तरसते आओ। अगली नसीहत है हजरत शेख रहमतुल्लाही अलैह, कोई भी अगर उमरा या हज पर जाता तो हजरत शेख रहमतुल्लाही अलैह उसको चार नसीहतें फरमाते थे। नंबर एक ऊपर गुजर चुकी, इखलास नीयत। दूसरी नसीहत हजरत शेख रहमतुल्लाह अलैह की ये थी कि जाने वालों ज़्यादा वक्त हरम में गुजारना, ज़्यादा वक्त इबादत में गुजारना, कमरों में और बाज़ारों में कम से कम वक्त गुजारना। तीसरी नसीहत हजरत की नसीहत पर थोड़ा सा इजाफा है कि इस सफ़र में अपने आप को गुनाह से बहुत बचाना। देखो हमने सुना है ना कि वहाँ एक इबादत का सवाब 1 लाख, तो गुनाह का वबाल भी बढ़ जाएगा। वमन युरिद फीही बिल्हादिन बिज़ुल्मिन नुज़िक़हु मिन अज़ाबिन अलीम, वहाँ गुनाह के इरादे पर भी पकड़ हो सकती है कि हमारे घर में आकर बैतुल्ला पर पहुँच कर तुम गुनाह कर रहे हो। और बतौर ख़ास हजरत की जो नसीहत है वो अपनी निगाह की हिफाजत। तीसरी अहम नसीहत
عمومی تمام گناہ خصوصاً نگاہ کے گناہ سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ بیت اللہ کا طواف چل رہا ہے، طواف کے دوران اگر بد نظری کر رہے ہیں اللہ کتنے ناراض ہوں گے۔ حج کرنے والی ہماری جو بہن اور ماں ہے وہ بھی اللہ کی مہمان ہے، ہمارے مہمان کو کوئی بری نظر سے دیکھے ہم اس کو برداشت نہیں کرتے ہیں، اللہ کے مہمان خاتون کو اگر کوئی بری نظر سے مرد دیکھے گا اللہ کیسے برداشت کرے۔ تو حضرت کی تیسری نصیحت، اپنی نگاہ کی حفاظت کرو۔ اور چوتھی نصیحت حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ کی یہ ہے کہ اہل عرب کو برا بھلا مت کہو، ان لوگوں نے یہ جگہ کیوں چھوڑ دی، ان لوگوں کا سسٹم ایسا ہے، اس سفر میں منہ پہ تالا لگا لو، میں اپنا مسئلہ لے کر جا رہا ہوں، دوسروں کے مائنس پوائنٹ دیکھنے اور بیان کرنے نہیں جا رہا ہوں، اہل عرب کی شکایت چھوڑ دو۔ اسی طرح ہمارے حضرت پیر ذوالفقار صاحب نقشبندی دامت برکاتہم العالیہ، حضرت جی سفر پر جانے والے حج اور عمرہ پر، ان کو تین نصیحتیں فرما دیں۔ نمبر ایک، اس سفر میں بے صبری مت کرنا، لائن لگانی پڑے تو لگا لینا، یہ سفر تو دھکا دے کر بلایا جاتا، کانٹوں پر بلایا جاتا تو بھی آسان تھا، ہمیں تو فلائٹ میں آرام سے سہولتوں کے ساتھ جانے کا موقع مل رہا ہے، ہم اس کی قدردانی کریں۔ تو پہلی، بے صبری نہ کریں۔ نمبر دو، ناشکری نہ کریں کہ یار یہ سیٹ کیوں مل گئی، یہ جگہ کیوں مل گئی، اس نے ایسا کیوں کر دیا، ویسا کیوں کر دیا، ناشکری کا حرف اپنی زبان پر نہ لائے۔ اور حضرت کی تیسری نصیحت یہ ہے کہ کوئی کام خلاف شریعت نہ کریں، جو بھی حج میں عبادت کریں وہ شریعت سنت کے مطابق کریں۔ یہ حضرت کی تین نصیحت ہے۔ ایک اللہ والے تین نصیحتیں اور کرتے ہیں، یہ بہت قیمتی بات ہے، آپ ان کو بہت دھیان سے سنیں اور عمل میں لانے کی کوشش کریں۔ وہ یہ فرماتے ہیں تین نصیحتوں میں کہ پورا سفر سیکھ کر کرنا، پہلے سے سیکھ لو، عمرہ کیسا کرنا ہے، طواف کیسا کرنا ہے، حج کیسا کرنا ہے، پہلی نصیحت سیکھ کر کرنا۔ اگلی نصیحت نمبر دو کہ اس سفر میں جلد بازی نہیں کرنا ہے، ابھی تک میرا نمبر کیوں نہیں آیا، جلدی کرو نہیں، جلد بازی نہیں کرنا ہے، جلد بازی سے کچھ نہیں ہوتا ہے۔ جو اس سفر میں پہلے جا چکے ہیں ان سے پوچھ لیجئے کہ جلد بازی کا نتیجہ اور ڈیلے ہو جاتا ہے اور تاخیر ہو جاتی ہے، میرا نمبر جس جگہ جب آئے گا تبھی میں وہ کام کروں گا۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ کسی بھی عبادت میں دیکھا دیکھی نہیں کرنا ہے، وہ ایسا کر رہا ہے تو میں بھی ایسا کر رہا ہوں، نہیں، اپنے علماء سے، اپنی کتابوں سے ہم نے جو سیکھا ہے اسی کے مطابق کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس سے ایک بات یہ بھی یاد آ گئی کہ حج کے جو اسٹارٹنگ کے دن ہوتے ہیں، عزیزیہ میں جب ٹھہرتے ہیں تو وہاں کی مسجدوں میں جب ہم نماز پڑھنے جاتے ہیں تو بہت ساری مسجدوں میں اردو میں بیان ہوتا ہے، تو ہمارے حاجی لوگ کیا کرتے ہیں، اور وہ حج کا طریقہ بھی سکھاتے ہیں۔ ہمارا مشورہ آپ سے یہ ہے کہ اردو میں بھی بیان ہو تو وہاں مت بیٹھنا، وجہ اس کی یہ کہ وہ الگ الگ مسلک کے ہوتے ہیں، وہ حنفی طریقے پر نہیں بتاتے ہیں، کچھ غیر مقلدیت اور پتہ نہیں کیا کیا طریقے ہوتے ہیں۔ تو اپنے علماء سے اور اپنے بڑوں سے اور اپنی کتابوں سے ہم نے جو سیکھا ہے اسی کی روشنی میں ہمیں کرنا ہے، کسی کو ٹوکنا بھی نہیں ہے لیکن خود جو ہے وہ سیکھ کر کرنا ہے۔ تو بہرحال یہ کچھ اہم نصیحتیں تھیں جو آپ کی خدمت میں پیش کی گئی، اور تین نیتیں بھی آپ کو بتائیں۔ اب اس کے بعد اگلی بات یہ عرض کرنی ہے کہ تین چیزوں کی پریکٹس ابھی سے کر لو۔ میں چاہ رہا تھا وہ والا مائک دے دو، کان والا، اس میں تھوڑا زور زیادہ لگ رہا ہے۔ تین باتوں کی پریکٹس ابھی سے شروع کر دو، یہ بطور خاص مرد حضرات کے لیے، مائیں بہنوں کے لیے بھی ایک چیز ہے اس میں۔ بہت دھیان سے اس کو سنیں اور عمل میں لانے کی کوشش کریں۔ تین چیزوں کی پریکٹس کرنی ہے۔ نمبر ایک،
نمبر ایک، لڑکیوں کے مدرسے میں کو مستورات میں کہا جائے گا، اسی سے تو سیٹنگ ہوگا نا، اس سے نہیں ہے شاید، دونوں رہنے دو کوئی بات، سیٹ پہ پڑا رہے گا جی۔ تو دوسری بات یہ عرض کیا جاتا، تین باتوں کی پریکٹس کرنا ہے، حج کے سفر میں چلنا ہی چلنا ہے، عمرہ طواف صحیح، کتنی بھی قریب ہوٹل ہو 1.5-2 kilometers حرم میں اندر جانے کے لیے چلنا ہی پڑتا ہے۔ اب ہماری شہری طبیعت ایسی ہے کہ 10 قدم پہ مسجد میں جانا ہے تو ایکٹیوا کا گھوڑا تیار ہے، چلنے کی پریکٹس نہیں ہے، 5 kilometers آج سے چلنا شروع کر دو، واکنگ بھی ہو جائے گی، ہیلتھ بھی آ جائے گی، سفر میں جانے سے پہلے اچھی ہیلتھ ہو جائے گی اور چلنے کی مشق ہو جائے گی۔ ہم نے لوگوں کو روتے ہوئے دیکھا ہے کہ چلا نہیں جا رہا، بے بس ہو کے روتے ہیں چلا نہیں جا رہا، اور بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے ویل چیئر بھی نہیں ہے اور وہ بیٹھنے بھی نہیں دیں گے، نہیں بیٹھنا نہیں، یا اللہ روح، یا اللہ روح، چلو بس، وہ بیٹھنے نہیں دیں گے اور وہ رو رہا ہے کہ میرے سے چلے ہی نہیں جا رہا۔ تو پہلی بہت اہم نصیحت، آج سے ہو سکے تو 5 kilometers چلنا شروع کر دو، آپ دعائیں دیں گے اگر آپ نے اس پر عمل کر لیا۔ دوسری بات، احرام کی حالت میں مرد حضرات کے لیے پاؤں کا یہ حصہ کھلا رکھنا ضروری ہے، پاؤں کا یہ والا حصہ کھلا رکھنا ضروری ہے۔ تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں، 2 پٹی والی چپل پہنتے ہیں، اب نارمل دنوں میں وہ چپل ہم پہنتے نہیں ہیں، پہلے ہی دن پاؤں میں زخم ہو جاتا ہے، تو 5 kilometers میں سے 1-2 kilometers وہ چپل پہن کے بھی چلو، وہ چپل روٹین میں آ جاوے، ورنہ سفر میں جانے کے دن ہی پاؤں میں زخم ہو جاتا ہے۔ یہ سب تجربات والی باتیں، چپل کی مشق کر لو۔ تیسرا، احرام کی چادر، ہمارے یہاں گجرات میں خاص طور پر رات میں لنگی پہننے کا رواج کم ہے، زیادہ تر نائٹ سوٹ پہنتے ہیں، وہ نائٹ ہی جو بولتے ہیں وہ پہنتے ہیں، تو روزانہ کچھ 1-2 گھنٹہ گھر میں جب رہو تو احرام کی چادر پہن کر رکھو، 5 دن 10 دن 8 دن تک بھی لوگوں کو احرام پہننا ہے تو وہ روٹین میں آ جاوے، اس لیے احرام کی چادر کی مشق کر لو۔ یہ تین چیزیں مرد حضرات کے لیے بہت اہم ہیں، اس کا ہم خیال رکھیں۔ اگلی بات یہ عرض کیا گیا ہے کہ آپ کو جتنے ساتھی ہیں ان کو ڈائری دی گئی ہے اور پین دی گئی ہے، اس کے 2 مقصد ہیں، ایک مقصد تو یہ کہ جو اہم باتیں آپ کو بتائی جائے آپ اس کو نوٹ کریں، اور دوسرا اہم مقصد یہ کہ کوئی بھی بات آپ کو پوچھنی ہو تو ادب کے ساتھ آپ اس کو لکھ لیں، اور مجلس کے بعد آپ کو موقع دیا جائے گا، بیچ میں بولنے سے ہمارا جو تسلسل ہے نا، بہت معافی چاہوں گا، وہ ٹوٹ جائے گا، اس لیے آپ سے درخواست ہے کہ جو بھی پوچھنا ہے اس کو نوٹ کر لیں، آپ بھی بعد میں بھول جائیں گے، پوچھیے ضرور، آپ کا بھی فائدہ ہوگا، ہمارا بھی انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ تو اگلی بات یہ عرض کرنی ہے کہ اس سفر میں ہمیں سامان کیا کیا لے کر جانا ہے، سفر کے سامان کے بارے میں ضروری سامان کی لسٹ، پہلے نمبر پر اپنا قرآن شریف لے کر جاؤ تو بہت اچھا ہے، چونکہ وہاں 15 لائن والا ہوگا یا کون سی لائن والا ہوگا جس میں ہمیں پڑھنے کی پریکٹس نہیں ہوگی، تو اپنا قرآن شریف لے کر جائیں، احرام کی چادر، احرام کا بیلٹ، احرام کے بیلٹ پر سلائی ہوتی ہے اس کو پہننے میں کوئی حرج نہیں ہے، وہ بیلٹ پہن سکتے ہیں۔ طواف کی تسبیح اور مصلی آپ کو دیا گیا ہے، بھائی ابھی درخواست یہ ہے کہ اب جو آئیں ان کو بیچ میں یہ تقسیم نہ کریں، اب آخر میں کریں، کیونکہ اس سے ڈسٹرب ہوگا، یہ تھیلی بھی بار بار کھولیں گے تو اس کی آواز سے بھی ڈسٹرب ہوگا، اس لیے درخواست یہ کہ اب جو حضرات آوے ان کو مجلس کے بعد ہم دیں گے انشاءاللہ۔ اور جو لگیج ہمیں لے جانا ہے سامان، وہ بیگ 3 قسم کے ہیں، ایک تو وہ لگیج جو اندر ہمیں ڈالنا ہے جس کو مین لگیج کہتے ہیں، 2 بیگ، ایک بیگ، جو بھی فلائٹ میں ہم جا رہے ہیں معلوم کر لیں کہ کتنے لگیج کا الاؤڈ ہے، پہلے ایسا تھا کہ 23-23 ایئر سعودی میں 23-23 کلو کا 2 اور 1 ہینڈ لگیج،
अब कोविड के बाद क्या उसूल आया है, हम किस फ्लाइट में जा रहे हैं, सब फ्लाइटों का अलग अलग रूल्स हैं। और एक बहुत अहम बात यह अर्ज करनी है कि जितने डॉक्यूमेंट्स हैं पहले ही अपने टूर वाले से या जिससे भी हमने बुकिंग कराई है उससे पूरे डॉक्यूमेंट्स ले लें और पूछ ले कि क्या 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 ज़रूरत होगी। देखो अगर कुछ भी छूटेगा ना तो मैं आपको पकड़ूंगा, ऐसा उनको बोल दे। और एक ऐसी फाइल बना ले, पूरी फाइल, एक कागज उधर रखा है एक उधर रखा है, ऐसा ना हो, पूरी फाइल में टोटल डॉक्यूमेंट्स जमा कर लें। लोग बहुत परेशान होते हैं एयरपोर्ट पर, एक एक डॉक्यूमेंट की वजह से दो दो दिन उनको एयरपोर्ट पर रुका लिया जाता है। इसलिए ये अभी करीब का ताज़ा वाकया है, रमज़ान के उम्रा में ऐसा हुआ है लोगों के साथ। इसलिए ज़रूरी डॉक्यूमेंट की पूरी फाइल बना लें, एयरपोर्ट पर जहाँ जो मांगे उसको वो हमें देना है। ख़ास तौर पर कोविड की वजह से जो नए कानून और कायदे आए हैं, नई चीज़ें आई हैं, उसको पहले से ज़रूर मालूम कर लें। रमज़ान में हमने वहाँ पर भी देखा, बॉम्बे में भी देखा, लोग परेशान हो रहे थे। एयर सुविधा नाम का एक था, उसके लिए लोग बहुत परेशान हुए। एक कागज़ ज़रूरी था, एयर सुविधा जिसको कहते थे, तो वो अभी ज़रूरी है नहीं है, क्या क्या ज़रूरी है, ये हिदायत ज़रूर मालूम कर लें। तो बैग में एक तो वो सामान जो लगेज में चला जाएगा, दूसरा हैंड लगेज जो 7 किलो का होता है जिसको फ्लाइट में ऊपर हम डाल देते हैं सामान रखने की जगह पर, और तीसरा कैरी लगेज जो इसको हम उठाते हैं, छोटा सा बैग होता है पाउच नुमा जिसमें पासपोर्ट, हमारे पैसे, ज़रूरी सामान वो उसमें रखते हैं, तो वो चीज़ों का एक अलग बैग बना लें। अच्छा, एक ऐसा बैग होना चाहिए जब हम मीना, मुजदलिफा और अरफात के जो 5 दिन का सफ़र होता है ना, उसका एक अलग बैग बनाना पड़ता है, माओ बहनों का अलग, मर्दों का अलग, चूंकि पर्दे के साथ हैं तो उनका सामान अलग हो। मीना की कौन सी बैग रहेगी वो पहले से फिक्स कर लो। वो 5-6 दिन का अलग सफ़र होगा, वो खेमे में रहना है तो वहाँ पूरा हमारा सामान लेकर हम नहीं जाने वाले हैं, इसलिए वहाँ का एक अलग बैग पहले से फिक्स कर लो। इसी तरह पहनने के कपड़े ज़्यादा ना हो, 5 से 6 जोड़ी काफ़ी, और वो इस तरह हो कि एक ट्रांसपेरेंट बैग हो जिसमें कुर्ता, पैजामा, बनियान एक पूरी जोड़ी एक साथ हो, वरना बेतरतीबी की वजह से हज्जन को वहाँ जाके चिल्लाते हैं, तूने बैग में मेरा बनियान कहाँ रखी थी। अब उसको क्या मालूम कहाँ रखी थी, रखकर 20 दिन हो गए, 10 दिन हो गए, अब वहाँ जाके हज्जन को बेकार में डांट रहे हैं। तो यहाँ से पूरी तैयारी पूरे मुरत्तब अंदाज में, जिसको हमारी गुजराती में बोलते हैं व्यवस्थित अंदाज में, जो है पूरा सामान रखने की हम कोशिश करें। इसी तरह चश्मे वाले हजरात 2 चश्मा रखें, चश्मे का नंबर भी रखें, और गर्मी बहुत ज़्यादा होने की वजह से जब कंकरी मारने जाते हैं तो उस वक्त काले चश्मे की ज़रूरत पेश आती है, तो हमारे साथ काला चश्मा हो तो बहुत अच्छा रहेगा। इसी तरह अपने जो पैसे हैं उसको मुख्तलिफ जगह पर रखें, पूरे पैसे एक जगह न रखें, इसका भी ख्याल है। मोबाइल फ़ोन के बारे में इस साल बताया गया है कि स्मार्टफोन ले जाना ज़रूरी है। रमज़ान में भी 2 ऐप ज़रूरी थी, एतमरना एक का नाम था और एक का नाम तवक्कलना था, ये 2 एप्लीकेशन डाउनलोड करना उमरा वाले पर ज़रूरी था, और इसी वजह से अभी कह दिया हाजियों को कि स्मार्टफोन ज़रूरी है, तो वो फ़ोन हमें ले जाना है। चार्जर, पावर बैंक, ये सब चीज़ें जो भी इसके मुलहकात और लवाहिकात हैं, इससे जुड़ी हुई चीज़ें हैं, उसको ले जाना है। अच्छा, ये 2 ऐप इसलिए भी हमें डाउनलोड करने कहते थे कि उमरा के लिए जाना हो तो परमिशन लेनी पड़ती थी ऑनलाइन, और मदीना मुनव्वरा में रियाजुल जन्ना में जाना हो तो उस एप्लीकेशन से परमिशन लेनी पड़ती थी। अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान के उमरा में के सफ़र में ये महसूस हुआ कि रियाजुल जन्ना में इससे बहुत फ़ायदा हुआ। इतना दुख होता था, लोग रियाजुल जन्ना में ऐसा दौड़ते थे, ऐसा शोर मचाते थे जैसे कि क्रिकेट ग्राउंड में भाग रहे, खिलाड़ी इतना नहीं भागते और चिल्लाते जितना रियाजुल जन्ना के लिए और रोज़े के लिए लोग भागते थे।
तो इन्होंने अब सिस्टमेटिक कर दिया है कि भाई अच्छा पहले तो क्या था कि हमारे जैसा कमजोर आदमी तो हार ही जाता था कि अपना तो नंबर नहीं लगेगा, मैं थोड़ी भाग पाऊंगा और घुस पाऊंगा। लेकिन अब जिसका नाम आ गया, जिसको यस मिल गया, उसको जाना तय है, वो चाहे बेचारा कमजोर हो। बाज लोग दो नंबरी भी करते हैं, वो दो नंबरी बताएंगे तो शायद फिर करना नहीं शुरू कर के। बाज माजूर होते हैं ना, तो व्हीलचेयर उनके लिए अलाउड है, तो व्हीलचेयर वालों पर इतनी सख्ती नहीं। तो जो गैर माजूर है, व्हीलचेयर वाला का, व्हीलचेयर वाले का जो हेल्पर है उसके लिए भी परमिशन है। तो एक नकली माजूर बन जाता है और एक नौजवान उसका खादिम बन जाता है। इस तरह भी लोग दो नंबरी करके जा रहे हैं, ये रमज़ान में हमने देखा। तो बहरहाल सामान की बात चल रही है, पढ़ने की ज़रूरी किताबें ले लें, मसाइल फ़ज़ाइल वज़ाइफ़ सलात व सलाम दुरूद शरीफ की किताबें, ज़रूरी मसाइल की किताबें, जो लैंग्वेज अपने जो ज़ुबान हमको आती है वो ज़ुबान की किताब ले लें, हजामत की किट, बाल काटने की किट ले लें, टूथब्रश, मिसवाक, टूथपेस्ट, शैम्पू, साबुन, कैंची वगैरह, नील कटर, नाखून तराश, कान साफ करना करने की रुई सुरमा, धोने का ज़रूरी सामान, चप्पल रखने की थैली, हल्का फुल्का नाश्ता जिसमें ड्राई फ्रूट हो, मीना के दिनों में नाश्ते की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, हज मकबूल की एक अलामत हदीस शरीफ में इतआमुत ताम भी है, तो कंजूस बनकर न ले जावे, बड़ी मिकदार में ले जावे कि खुद भी खाएंगे और सबको खिलाएंगे, इस नियत से नाश्ता अच्छी मिकदार में ले जाए। और ज़रूरी दवाएं वहाँ बहुत महंगी मिलती है, इसलिए किसी की अगर रूटीन दवाएं हैं तो वो 30 दिन का सफ़र है तो 30 दिन की दवा की पाउच बना लें। और इसी तरह पेट दर्द, सर दर्द, जो कॉमन बीमारियां आती रहती हैं, इस तरह की भी माशाल्लाह यहाँ से मस्जिद से जो किट दी जा रही है उसमें दवाओं की भी, ज़रूरी दवाओं की भी एक थैली दी जा रही है, वो भी बहुत काम की चीज़ है। तो इस तरह ज़रूरी दवाएँ भी ले लें। अब तैयारी के ताल्लुक से दो बातें और अर्ज करनी हैं कि हम वो तमाम चीज़ें लेकर जाते हैं जो गवर्नमेंट ने मंगाया है, पासपोर्ट ले जाएंगे, वीज़ा ले जाएंगे, ये सब चीज़ों के बगैर सफ़र ही नहीं हो सकता। लेकिन जिसके घर पर जा रहे हैं उसने भी एक चीज़ मंगाई है। किसी के यहाँ हम जाते हैं ना तो बोलते हैं आप बोलो ना मैं क्या लाऊँ आपके लिए, आप बोलेंगे तो अच्छा रहेगा। वो क्या बोलता है, नहीं नहीं तुमको जो समझ में आवे। बास बोलते हैं नहीं दुआ लेकर आओ, नहीं नहीं तुम बोलो क्या लेकर आओ, तो बोलेंगे हरमैन की घड़ी लेके आए, बिन दाऊद से फूला लेके आए। तो अब वो बंदा उसको याद रखता है कि भाई मैंने पूछा था और उसने बोला था, तो वो हरमैन की घड़ी लेकर ही आएगा कि उसने हरमैन की घड़ी मंगाया। खजूर पानी नहीं दूंगा तो चलेगा, लेकिन ये जो मंगाया है वो तो ले ही जाना पड़ेगा। तो हम जिसके घर पे जा रहे हैं उस अल्लाह ने हमसे एक चीज मंगाई है, वतज़व्वदु, इस सफर में एक तोशा लेकर आना, एक सामान लेकर आना, फइन्न खैरज़्ज़ाद अत्तक्वा, बेहतरीन तोशा अल्लाह का डर है, तकवा है, ये अल्लाह का डर, गुनाहों से बचना आज ही से शुरू कर दो, ये अल्लाह ने मंगाया है। हरमैन की घड़ी नहीं ले जाएगा वो नाराज होगा, भाई इतने उससे बोला था और जब मैंने बताया तो लाया नहीं। अल्लाह भी बोल रहे हैं मेरे यहां आओ तो मेरे घर का तोशा, मेरा डर है, ये लेकर आना। अच्छा, अजान से पहले की आखिरी बात, हमारी पहली मजलिस की आखिरी बात सुन लीजिए कि इस सफर में हमें 5 किस्म की तैयारी करनी है, 5 तरीके की किताबों की तैयारी करनी है। हमने कुछ किताबें सैंपल के तौर पर यहाँ लाए भी हैं, बहुत ध्यान से उसको सुनना। 5 तैयारी हमको करनी है। नंबर 1, मसाइल, हर इबादत का मसला क्या है, इससे हमें क्या पता चलेगा, तवाफ़ का तरीका क्या है, सही का तरीका क्या है, हज का तरीका क्या है, इसको बोलते हैं मसाइल, तरीका। नंबर 2, फजाइल, ये 5ों बातें लिख लो मेरे भाई। नंबर 2, फजाइल, फजाइल से क्या फ़ायदा होगा,
कि भाई हज इसकी फजीलत क्या है, मैं हज करूंगा तो अल्लाह क्या देंगे। भाई ये जमाना प्रॉफिट देखने का है कि भाई इन्वेस्ट करेंगे तो मिलेगा क्या। 7 लाख का हज कर रहे हैं, 5 लाख का हज कर रहे हैं, मिलेगा क्या। जिसने अल्लाह के लिए हज किया, उस हज में कोई गुनाह नहीं किया, रजअत यौमिन वलदतहु उम्मु, वो ऐसा आएगा गुनाहों से पाक और साफ कि आज ही उसकी माँ ने उसको जना। अगर ये फजीलत दिमाग में होगी ना तो हज करने में लज्जत आए। तो मसाइल फजाइल, तवाफ में क्या मिलेगा, सही करने पर क्या मिलेगा, दो चीजें हो गई। हर अमल का मसला मालूम करो, हर अमल की फजीलत मालूम करो, दो चीजें हो गई। नंबर 3, बहुत ध्यान से सुनो, नंबर 3, बस इसके बाद अजान दे दे। यहाँ की हो गई अजान? अच्छा, तो बस 2 मिनट खत्म करेंगे। 2 बातें हो गई, फजाइल और मसाइल। नंबर 3 पर दुआएं, कौन सी जगह की कौन सी दुआ है। देखो पूरे सफर में लब्बैक पढ़ने के अलावा कोई फर्ज नहीं, इसलिए टेंशन मत लेना कि मेरे को तो दुआ आती नहीं है, पढ़ने भी नहीं आता, इसलिए टेंशन नहीं लेना। हज बहुत आसान है, बहुत आसान है, शर्त यह है कि सीख कर जाओ, बहुत आसान है, कोई भी दुआ फर्ज नहीं। देखो ये एक किताब हमारे पास है, सफर हज की दुआएं, इसी पर ये किताब है। तो मसाइल की किताब लो, फजाइल सीखो, और किस मकाम पर कौन सी दुआ पढ़ना सुन्नत है, ये 5ों बातें जो बताई जा रही है ना, ये उसके लिए जो अच्छा वाला हज करना चाहता है। फर्ज ये 5ों बातों के बगैर भी हो जाएगा, जरूरी मसाइल से भी हो जाएगा, लेकिन अच्छा जान वाला, अल्लाह को राजी करने वाला, सुन्नत वाला, उसके लिए 5 तैयारी करो। नंबर 1 फजाइल, नंबर 2 मसाइल, नंबर 3 दुआएं। 3 बातें हो गई। नंबर 4, हर अमल के करते वक्त ये सोचो कि ये किसकी यादगार है। एक मिसाल, हजरे अस्वद का बोसा लेते हैं या इस्तेलाम करते हैं, है ना, हदीस शरीफ में आता है। देखो एक इस्तेलाम ये कि किसी ने यूं कर लिया तो उसकी इबादत अदा हो गई, उसका तवाफ हो जाएगा। लेकिन हदीस शरीफ में यह आता है कि हजरे अस्वद दुनिया में अल्लाह का दाहिना हाथ है, है ना, समझे, अल्लाह का दाहिना हाथ है। अब अगर कोई हाजी बोसा लेते वक्त, इस्तेलाम के वक्त ये सोचे कि मैं अल्लाह का हाथ चूम रहा हूं, खुदा की कसम जमीन और आसमान का फर्क हो जाएगा। एक खाली बोसा है, एक इश्क और मोहब्बत और लज्जत वाला बोसा है, तसव्वुर वाला बोसा है कि मैं अल्लाह का हाथ चूम रहा हूं। तो क्या कर रहा हूं उसकी हिस्ट्री। 4 बातें हो गई। 5वीं और आखिरी बात, ये दोनों जगहें ऐसी हैं जहां से हमारी हिस्ट्री जुड़ी हुई है। बॉम्बे के लोग महाबलेश्वर घूमने जाते हैं ना, तो वहां गाइडर लोग आते हैं, बोलते हैं यहाँ शिवाजी आया था, इधर ऐसा हुआ था, उधर ऐसा हुआ था। ये दोनों सफर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा की यादें जगह जगह से जुड़ी हुई है। ये 2 किताब आपके सामने है, एक का नाम तारीख मक्का मुकर्रमा है, एक का नाम तारीख मदीना मुनव्वरा है। ये दोनों किताबें हैं, इसमें ये 5वीं बात आपको मिलेगी, ध्यान से देख लें, तारीख मक्का और तारीख मदीना। इसमें क्या है कि मक्का में कौन सी हिस्ट्री वाली जगह है, हिस्टोरिकल प्लेस इस किताब में बताए गए, मक्का के और मदीना के। ये दोनों किताब, वो 4 चीजों की किताब यहां भी मिल जाएगी, लेकिन ये दोनों किताब जो है ना वही मिलती है, उर्दू में मिलती है, इंग्लिश में मिलती है और अरबी में मिलती है। अच्छा हज जिसको करना है, ये 5 तैयारी करो, फिर से मुजाकरा करो, फजाइल, मसाइल, दुआएं, अमल से पहले उसकी हिस्ट्री और इन दोनों मकामात की हिस्ट्री। ये 5 चीज़ों की तैयारी जो करेगा, इंशाअल्लाह उसके हज में बड़ी लज्जत होगी। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक नसीब फरमाए। इंशाअल्लाह 10 मिनट के बाद जमात होगी, नमाज के फौरन बाद जल्दी से माहौल बनाएं और जुड़ने की कोशिश करें। माएँ बहनें भी नमाज पढ़ें।